दोस्तों, तेजी से आ रही है ट्रेन इस कुत्ते के ऊपर से निकल जाती है। ट्रेन के निकलने के बाद ये पता लगता है कि कुत्ता अभी भी जिंदा है और सदमे में जा चुका है। इसी कारण वो रो रहा होता है, वह लड़खड़ाने लगता है। तभी वहाँ एक भला आदमी आता है और उसके सिर पर पानी डालता है ताकि कुत्ता होश में आ सके, लेकिन कुत्ता वापस बैठ जाता है। तभी ये भले आदमी उसे उठाते हैं और प्लेटफॉर्म पर ले जाते हैं और उसके सिर पर पुनः पानी डालते हैं ताकि ये कुत्ता वापस बेहोश ना हो सके। क्या आपने कभी किसी जानवर की हेल्प की है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।